नमस्ते दोस्तों, मार्बल फ्लोरिंग जितेंद्र शर्मा में आपका स्वागत है। आज हम जो चर्चा करने जा रहे हैं कि अगर आप मकान बनाते हैं तो मकान में कितना खर्चा आता है। चलिए चालू करते हैं अपना वीडियो। जैसे मैं उदाहरण के लिए दे रहा हूं आपको, 1000 फीट में आपको मकान बनाना है तो इसकी लेबर रेट क्या होगी। जब आप मार्केट में ट्राई करेंगे तो अलग अलग कोटेशन आएंगे, तो कोटेशन में भी क्या डिफरेंट रहेगा वो भी इस वीडियो के जरिए आप मैं क्लियर कर दूंगा। जैसे आपने एक ठेकेदार से कोटेशन लिया 230 रुपए से 260 रुपए के बीच में आपको ये रेट मिली, लेबर रेट है ये। और दूसरे ठेकेदार ने आपको 320 से 350 रुपए पर फीट की रेट दी। तो अब आप काम किसको देंगे? सिंपल ये कि काम आप ठेकेदार एक को ही मिलेगा। और आप कोटेशन पूरी अच्छी तरह से पढ़ लेना जो भी है, क्योंकि कोटेशन में ये दोनों सेम ही आने वाले हैं वापस, ये रेट और ये रेट। जब आपने ठेकेदार ए से काम चालू करवाना किया तो ये आपका ठेकेदार ए, कॉन्ट्रैक्टर ए। तो इसमें क्या है कि आपके जो भी कॉलम के खड्डे हैं वो उसमें इंक्लूड नहीं है। टैंक, कंपाउंड वाल, रैम्प, ये सब इंक्लूड नहीं है। और ये बी का जो आपका कोटेशन आया इसमें सब इंक्लूड है 330 रुपए में। ये एस्टिमेट प्राइस बता रहा हूं मैं आपको, ऊपर नीचे भी हो सकती है अलग अलग शहरों में। खाली आपके आइडिया के लिए बता रहा हूं मैं कि आपको घर में कितना खर्चा आएगा। अब आपने मान लीजिए फाइनल हो गया आपका 240 रुपए में एक कॉन्ट्रैक्टर के साथ में। तो अब ये जो काम करवाना पड़ रहा है सभी, उसका आपका 90 रुपया और खर्चा आया। कॉलम का खड्डा खोदना, कंपाउंड वाल, रैम्प, ये सभी मिला के आपको 90 रुपए का और खर्चा आ गया। तो 330 रुपया इसका भी हो गया और 330 रुपया इनका भी हो गया। अब देख लीजिए, अगर आप सिंपल मकान बनाते हैं तो आपको जो खर्चा है 1200 रुपए पर स्क्वायर फीट का आपका खर्चा आने वाला है। जैसे मान लीजिए आपने 1000 फीट का मकान बनाया तो आप 1200 से कैलकुलेशन कर लेना, तो आपका 12 लाख का खर्चा आएगा। इसमें आपका ये मीडियम क्लास का ही घर बनेगा। अगर आप और हाई करना चाहते हैं तो उसकी रेट बढ़ जाएगी। जैसे कुछ इसमें पीओपी नहीं आएगा, आपका पेंट है वो पुट्टी नहीं होगी, आपको नॉर्मल पेंट से ही काम चलाना पड़ेगा। दरवाजे में सागवान की लकड़ी नहीं आएगी इसमें। अगर आपको ये सब ब्रांडेड लेना है तो आपकी रेट बढ़ जाएगी। आपकी रेट बढ़ते बढ़ते 1600 रुपए तक आपको फुली ब्रांडेड आइटम मिल जाएंगे इसमें। तो 1600 से आप गुणा कर लेना, 1000 फीट 1600 से गुणा कर लेना। तो आपका जो, अगर आप सभी ब्रांडेड आइटम लगाने चाहते हैं तो वो रेट आपको मिल जाएगी। ये अपना एक मीडियम परिवार के घर होता है, उसका ही मैं कोटेशन बता रहा हूं। तो आपको इजीली आप रह सकते हैं घर बना के 12 लाख रुपए में। अब इसमें मटेरियल खर्चा कितना आता है? मटेरियल खर्चा आपको 70% तो आएगा ही आएगा, और लेबर खर्चा आपको 30% आएगा। जैसे 330 रुपए और 1000 फीट का आपने कंस्ट्रक्शन करवाया तो 3,30,000 हो गए। तो 3,30,000 तो लेबर हो गई, और इसका 70 का 30% आपको 12 लाख का 30% आपकी लेबर आएगी और 70% आपका मटेरियल खर्चा आएगा। ये वीडियो बनाने का मेरा मेन मकसद यही है कि आपको कोई दिक्कत ना हो, इसलिए मैं आपको ये वीडियो बना रहा हूं ताकि आप प्लानिंग कर सकें। आप सर्विस भी कर रहे हैं तो भी आप अपने हिसाब से प्लानिंग कर सकते हैं कि हम इतना फीट का घर बना रहे हैं, कितना खर्चा आएगा। तो आपको कोई घर बनाने में कोई असुविधा ना हो, उसी के लिए मैंने ये वीडियो आपको बताया है। धन्यवाद दोस्तों। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिए।